लो भाई ये फोन ठीक कर दो। हाँ जी हो जाएगा। कितने का खर्चा है भाई? इसमें 3,000 का। मेरा टेक्नीशियन ही है, 1500 रुपये लगा लो। 1500 में तो होने का नहीं, 2500 लग जाएंगे लास्ट। इतने तो हम भी टेक्नीशियन है, लो हमारा फोन, हमारा उससे हम अपना आप कर लेंगे। The next day. लो भाई कर दो फोन। स्लो जी। यार इसका तो पत्ता भी कटा हुआ फोल्डर में, बैटरी भी खराब है। भाई कैसे टेक्नीशियन हो तुम? अब इसमें 3,000 का नहीं 5,000 का खर्चा होगा।